हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ना दुआ करने के लिए बाहर निकले, बारिश नहीं हो रही थी। तो आप बाहर निकले तो एक चींटी ने अपने पर फैलाए हुए, आप चूंकि जानवरों की बोलियां जानते थे तो चींटी भी दुआ मांग रही कि अल्लाह मेहरबानी फरमा, बारिश अता फरमा। कहत पड़ गया। हजरत सुलेमान भी सारे लश्कर को लेके बाहर निकले दुआ करने के लिए। तो रब करीम ने फरमाया सुलेमान आप वापस चले जाएं, बारिश हो जाएगी, पर दुआ ना मांगे, आप जाएं। तो सुलेमान ने अर्ज की मालिक दुआ तो मांग लेने दे, बारिश का तूने फैसला कर लिया तो दुआ तो इबादत है। तो रब करीम ने फरमाया नहीं आप जाएं। फरमाया वो चींटी के फैले हुए बाजू देखे है ना, तो अगर आपने भी दुआ मांग ली तो चींटी के दिल में ख्याल आएगा ये मेरी दुआ से नहीं बरसी, ये तो सुलेमान अलैहिस्सलाम पैगंबर की दुआ से बरसी है। तो आज मेरा इरादा है, कुदरत है कि बारिश मिलेगी, पर चींटी के कहने की बरकत से मिलेगी।